लगाता हूँ। ये क्या है, पूरा फ्लैश रहता ना। ये देखो पानी की बूंदें कैसे चमक रही मोती के समान, देखा? ये पानी की बूंदें देखो। और जो भी है खतरा बाबा, जो भी है तो खतरा। क्या मैं बोला, जो भी है तो खतरा। पानी कब बढ़ जाए क्या पता, देखो ना। वाह, ये देखो जबरदस्त। बारिश कैसे देखो, भयंकर बारिश है ना, देखो ना। ये देखा, ये देख लो, ऐसा लग रहा है पूरी चट्टानों को टकरा के गिर रही है बारिश वापस। इतनी हार्ड बारिश है, बाप रे। सही। ऊपर ऊपर पकड़ना, लो खिड़की की तरफ बारिश में मेरे को दिखाओ। मेरे को तो दिख रहा, ऐसा नीचे नहीं, हाँ ऐसा ऊपर है, ऐसे ही पकड़ के, ऐसे ही पकड़ के। खड़े होके देखो नदी में कितना वो आ गया, देखो ना, वो देखो। तो इससे अंदाजा लगाओ कि नदी कितनी भयंकर तूफान में आ गई है, देखो। बाप रे। बहर देखो ना, पानी का बहर देखो ऊपर कितना वो मार रहा है। समझ ली चलो, आधा घंटे अगर ऐसी और बारिश आ गई तो वो 2013 वाली त्रासदी में समय नहीं लगेगा। अब नहीं आएगा, उतना नहीं आएगा, उतना नहीं आएगा है, और उतना नहीं आएगा। बाजू पीछे ऊपर ऊपर ऊपर। ये देखो पूरे पहाड़ों को निकाल रहा है पानी बाहर। ऐसा लग रहा है पहाड़ों को ठोकरे मार के निकल रहा है पानी बाहर। कितना खतरनाक। शिवगंगा, क्या नाम है इस एरिया का? कोड़ियाला, क्या नाम? कोड़ियाला, कुड़ियाला, शिवगंगा, मतलब शिवगंगा। देख लो पानी का बाहर, देख लो ऊपर है। वाह।